अपनी मांगे रखता हूँ। मैं आपके माध्यम से माननीय जल शक्ति मंत्री जी से यह निवेदन करना चाहता हूँ कि मेरी लोकसभा क्षेत्र अमरोहा के लगभग 125 गांव में पानी की पाइपलाइन डालने के लिए सब्सक्राइब करें। जिन सड़कों को खोदा गया था उन्हें अब तक ठीक नहीं कराया गया। इससे ग्रामवासियों को आवागमन में कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। माननीय जल शक्ति मंत्री, मेरा निवेदन है कि सड़कों को शीघ्रतापूर्व पुनः दुरुस्त कराने की कृपा करें, जिसके ग्रामीणों को किसी प्रकार की असुविधा ना हो। ये वैसे तो काम उत्तर प्रदेश सरकार का है, लेकिन मैं अपने मंत्री से कहना चाहता हूँ इसको कराएं। धन्यवाद। सब्सक्राइब करें।